अस्सलाम वालेकुम और रिव्यू स्पीकिंग में खुशामदीद। मेरा नाम अमीर है और हमारी आज की वीडियो में हम करने जा रहे हैं Honor 8A की अनबॉक्सिंग और इसका क्विक रिव्यू। दोस्तों ये फ़ोन कुछ अरसे पहले ही पाकिस्तानी मार्केट में लॉन्च हो चुका है, लेकिन हमारे पास रिव्यू हैंडसेट थोड़ा देर से आया और फिर जब आया तो हमारी कुछ वीडियोस पाइपलाइन में थी, लिहाजा इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा डिले करना पड़ गया। तो दोस्तों Honor 8A 20,000 रुपये की प्राइस टैग पर फ़ोन लॉन्च किया गया है और इसके 4 कलर ऑप्शन हैं, रेड, ब्लू, गोल्ड और हमारा आज के डिवाइस ब्लैक। फोन के टेक अवे फीचर्स हैं कंपटीशन से ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर और फुल ड्यूल सिम सपोर्ट। और इस वक्त Honor 8A के मेन कंपेटिटर्स हैं Vivo का Y91C और Realme C2। तो चलिए अनबॉक्सिंग की तरफ चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये फोन है कैसा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर लें। और हम अब इंस्टाग्राम पे भी हैं तो reviews_pk को फॉलो करें। तो अब चल के बॉक्स को खोलते हैं। पहले बॉक्स के ऊपर लगा प्लास्टिक उतारते हैं। दोस्तों ये रहा फोन का वारंटी कार्ड और अब बॉक्स की सील्स काट लेते हैं। दोस्तों इस बार फोन फ्रॉस्टेड थैली में आया है, लेकिन फोन को देखने से पहले बॉक्स के बाकी कंटेंट्स देख लेते हैं। नीचे ये फोल्डर है जिसमें एक सिम इजेक्टर टूल है, यूजर मैनुअल्स हैं जो कि इंग्लिश और अरबी में हैं और एक सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस है। साथ में एक माइक्रो यूएसबी केबल है। बॉक्स में ये 1 ऐप की पावर ब्रिक भी आती है जो कि अगेन लोकलाइज नहीं है और इसे इस्तेमाल करने के लिए आपको या तो एक एक्सटेंशन प्लग या अडेप्टर चाहिए होगा और एक हैंड्स फ्री हेडसेट है। अब चल के आपको हैंडसेट करीब से दिखाते हैं। Honor 8A के फ्रंट पे ग्लास है और बिल्ड पूरी ही प्लास्टिक की है। फोन प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर के साथ आता है। बैक का कलर 2 टोन है और कैमरा वाली साइड मैट फिनिश है जबकि दूसरी साइड पे थोड़ी ग्लॉसी फिनिश है। दोस्तों इस प्राइस रेंज में आपको कहीं भी प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी नहीं मिलती। हमने जितने बाकी सारे फोन जिस प्राइस रेंज में देखे हैं सब प्लास्टिक बिल्ड के ही होते हैं, तो इस प्राइस रेंज में कुछ प्रीमियम ना एक्सपेक्ट करें, लिहाजा बिल्ड क्वालिटी से मुझे कोई शिकायत नहीं है। अब बात करते हैं डिस्प्ले की। तो Honor 8A में एक 6.09 इंचेस का IPS LCD पैनल लगा हुआ है जिसका रेजोल्यूशन 720p है और पिक्सल डेंसिटी 282 ppi है। डिस्प्ले के ऊपर एक ड्यू ड्रॉप नॉच है और दोस्तों ये डिस्प्ले तकरीबन वैसा ही है जैसा हमने Honor 8S में देखा था। 720p रेजोल्यूशन होने के बावजूद भी मुझे इस डिस्प्ले के रेजोल्यूशन के साथ कोई इश्यूज नहीं हुई, मुझे कोई भी पिक्सेलेशन इसमें महसूस नहीं हुई। और अगर आप साइड बाय साइड कंपैरिजन करें एक फुल HD डिस्प्ले के साथ तो ही आपको कुछ फर्क दिखेगा, लेकिन एवरीडे यूज के लिए मुझे ये डिस्प्ले ठीक लगा। दोस्तों आप बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की, जो कि इस फोन का एक मेन सेलिंग पॉइंट बताया जाता है और उसमें सरफहरिस्त है इस फोन का प्रोसेसर यानी कि MediaTek का Helio P35 और साथ में फोन में Power VR का GPU लगा हुआ है। हमने कंपेटिटर फोन्स में इससे पहले Helio P22 प्रोसेसर देखा है, तो Helio P35 यकीनन इस पे एक अपग्रेड है। फोन में 2GB रैम है और 32GB इंटरनल स्टोरेज है और फुल ड्यूल सिम सपोर्ट के ऑप्शंस हैं, यानी कि एक डेडिकेटेड माइक्रो SD कार्ड स्लॉट है जिसमें आप 1 टेराबाइट तक का माइक्रो SD कार्ड लगा सकते हैं। पहले बात कर लेते हैं इस प्रोसेसर की, क्योंकि ये एक बड़ा सेलिंग पॉइंट बताया जाता है। तो अगर बेंचमार्क रिजल्ट्स की बात करें तो Geekbench 4 में सिंगल कोर स्कोर 852 आया, जबकि मल्टी कोर स्कोर 3978 आया, जबकि AnTuTu स्कोर 76,680 आया। और मैंने कुछ वेबसाइट पे भी चेक किया इन दोनों का कंपैरिजन, तो जो परफॉर्मेंस गेन्स हैं Helio P22 और P35 के बीच में वो तकरीबन 5% इंप्रूवमेंट है, तो कोई बहुत बड़ी इंप्रूवमेंट नहीं है। यकीनन ये इस प्राइस रेंज के जो मेन कंपेटिटर फोन्स हैं उनसे बेहतर है, लेकिन बहुत ही छोटे मार्जिन से। अगर डे टू डे यूसेज की बात की जाए तो मुझे कोई खास इश्यूज नहीं देखे। कहीं थोड़ा बहुत इधर उधर लैग आपको महसूस होगा क्योंकि बहुत पावरफुल प्रोसेसर नहीं है और रैम भी थोड़ी सी कम है, लेकिन फिर भी एवरीडे यूसेज में कोई खास इश्यूज मुझे नहीं फील हुए। इसके साथ साथ अगर गेम प्ले की बात की जाए तो मैंने इस फोन पे PUBG चलाई और बाय डिफॉल्ट PUBG लो सेटिंग्स पे चल रही थी, तो आप ये एक्सपेक्ट नहीं कीजिएगा कि Helio P35 के साथ PUBG अचानक से बहुत हाई क्वालिटी में चलने शुरू हो जाएगी। अगर फिंगरप्रिंट सेंसर की बात की जाए तो रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है और इसकी भी स्पीड मुझे थोड़ी सी स्लो महसूस हुई, फिर भी डेली यूसेज में कोई मुझे ज़्यादा इसने तंग नहीं किया। अगर ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात की जाए तो Helio P35 की परफॉर्मेंस यकीनन Helio P22 से बेहतर है, लेकिन बिल्कुल थोड़े से मार्जिन के साथ। और अगर रैम की बात की जाए तो इसी प्राइस रेंज में Realme C2 3GB रैम ऑफर करता है, जो कि एक बेहतर ऑप्शन है। दोस्तों आप बात कर लेते हैं कैमरा की। Honor 8A में बैक पे ये सोलो कैमरा सेटअप है जिसमें 13 मेगापिक्सल का f1.8 एपर्चर वाला सेंसर है, जबकि आगे वाली तरफ एक 8 मेगापिक्सल का f2.0 एपर्चर वाला सेल्फी शूटर है। काफी बेसिक सा सेटअप है। इमेज सैंपल्स देखें तो कलर रिप्रोडक्शन डिसेंट थी, लेकिन इस मार्केट सेगमेंट में डायनामिक रेंज बहुत
सफर करती है और आपको बहुत सारी ब्लोन आउट हाइलाइट्स भी दिखेंगी और शैडोज में बहुत कम डिटेल होती है। ओवरऑल प्राइस के हिसाब से बिल्कुल बेसिक सेटअप है। दोस्तों आप बात करते हैं बैटरी की, तो Honor 8A में 3020 मिली एम्प आवर की छोटी बैटरी लगाई गई है और साथ में एक 1 एम्प की पावर ब्रिक आती है। दोस्तों अव्वल तो ये पावर ब्रिक आप अडेप्टर के बगैर इस्तेमाल नहीं कर सकते, जो कि मुझे थोड़ी सी अनोइंग चीज लगती है और मैं काफी अरसे से ये बात बता रहा हूँ। साथ ही साथ 1 एम्प की पावर ब्रिक यानी कि 5 वॉट्स की चार्जिंग हमने Vivo Y91C में भी यही देखा था, लेकिन हमने Realme C2 में 2 एम्प की पावर ब्रिक देखी थी, यानी कि एटलीस्ट 10 वॉट्स की तो चार्जिंग थी। और मेरे हिसाब से अगर आपको जरा सी भी डिसेंट चार्जिंग स्पीड चाहिए तो आप आफ्टर मार्केट एक 2 एम्प की पावर ब्रिक जरूर खरीद लीजिएगा। ये 3020 मिली एम्प आवर की बैटरी इस प्राइस रेंज के हिसाब से काफी छोटी है, क्योंकि Y91C और Realme C2 दोनों में 4000 मिली एम्प आवर की बैटरी आती है। और अगर बैटरी लाइफ की बात करें तो फुल बैटरी के साथ ये फोन एक दिन निकाल लेगा, लेकिन ओवरऑल बैटरी की साइज भी मुझे छोटी लगी और 5 वॉट की पावर ब्रिक ने भी मुझे थोड़ा डिसअपॉइंट किया। दोस्तों अगर फाइनल थॉट्स की बात की जाए तो यकीनन Honor 8A का Helio P35 प्रोसेसर कंपेटिटर्स के Helio P22 प्रोसेसर से ज्यादा पावरफुल है, लेकिन बहुत ही थोड़ा सा ज्यादा पावरफुल है और मेरे हिसाब से परफॉर्मेंस गेन 4 से 5% का है। और अगर आप 20,000 की प्राइस रेंज से 2-3 हज़ार रुपए ऊपर चले जाते हैं तो आपको Realme 3 मिल जाता है, जिसमें Helio P60 प्रोसेसर है, जो कि इन प्रोसेसर से काफी ज्यादा पावरफुल है। और अगर आप 20,000 से कम प्राइस रेंज में देखना चाहते हैं तो मेरा मशवरा होगा कि आप Realme C2 को कंसिडर करें। आपके Honor 8A के बारे में क्या ख्याल आते हैं मुझसे कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।